आकाशरू बर्षुछि निया 25 जाए प्रबल गरम 28 रु आरंभ हेब वर्षा। प्रचंड खरारे जनजीवन अस्तव्यस्त हो पड़ी। आकाशरू निया वर्षा हेला भली लगुछि। आसंता 24 घंटा पाई 12टी जिले में हिटवेव वार्निंग जारी होइतिबा बेले संबलपुर, झारसुगुड़ा, नयागढ़ और बलांगीर ऑरेंज वार्निंग एवं भद्रक, जाजपुर, केन्द्रापड़ा, अनुगुल, बौद्ध, सोनपुर, बरगढ़ और सुंदरगढ़ को येलो वार्निंग जारी होइछि। 24 जिले में उष्म आर्द्र स्थिति पाई येलो वार्निंग सह उपकूल और आभ्यंतरीण 16टी जिला को बिजुली घड़घड़ी सह वर्षा और 30 रु 50 किलोमीटर झटकार पवन संभावना को नहीं येलो वार्निंग जारी करछि पाणीपाग विभाग। संबलपुर, बलांगीर को उष्म रात्रि पाई चेतावनी रही। राज्य में आसंता 5 दिन अर्थात 25 तारिख जाए एभली ग्रीष्म प्रवाह स्थिति सह 7 दिन जाए कालबैशाखीर चेतावनी देछि भुवनेश्वर आंचलिक पाणीपाग केन्द्र। गत 24 घंटे 12टी स्थान में 40 डिग्री उपरे तापमात्रा रेकर्ड होता बेले सर्वाधिक झारसुगुड़ा 45.2 डिग्री रेकर्ड होइछि। एपटे आईएमडीर विस्तारित परिसर आकलन अनुसार आसंता 28-29 बेलू पूर्व केन्द्रीय बंगोपसागर अंचल में एक लघुचाप क्षेत्र सृष्टि होबार संभावना रही। उत्तर पश्चिम दिगरे गति करिवार संभावना रही पाणीपाग विभाग। ओडिशा उपकूल को यह केते प्रभावित करिवो से नहीं वर्तमान जाए स्पष्ट होई नथिया बेले या प्रभाव में केरल और ओडिशा मौसुमी छुईबा पाई स्थिति अनुकूल हेबो बोली आकलन करा जाउछि। यह लघुचाप जदि सक्रिय हुए तेज लघुचाप जनित वर्षा प्रभाव में मास शेष आड़क असह्य गुळुगुळी आउ तातीरू आश्वस्ति मिलिବ ବୋଲି ପୂର୍ବାନୁମାନ କରିଛି ପାଣିପାଗ ବିଭାଗ। ब्यूरो रिपोर्ट, ओटीवी डिजिटल।